नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको उत्तराखंड की गोद में छिपे हुए एक बेहद खूबसूरत नगीने टाइगर फॉल के बारे में बताना चाहता हूँ। चक्राता की हसीन वादियों में स्थित यह जलप्रपात भारत के सबसे ऊंचे और सीधे गिरने वाले झरनों में से एक है। लगभग 312 फीट की ऊंचाई से जब इसका पानी नीचे गिरता है तो उसकी आवाज एक बाघ की दहाड़ की जैसे सुनाई देती है, इसलिए इसे टाइगर फॉल भी कहा जाता है। ये झरना घने देवदार, बुरांस और ओक के जंगलों से घिरा हुआ है, जो यहाँ की हवा को बेहद शुद्ध और ताजा बनाते हैं। मुख्य सड़क से झरने तक पहुँचने के लिए लगभग 5 किलोमीटर का एक सुंदर ट्रैक पार करना पड़ता है, जो प्राकृतिक प्रेमियों और एडवेंचर के शौकीनों के लिए किसी खास वरदान से कम नहीं है। शहर के शोर शराबे से दूर यहाँ के ठंडे पानी में नहाना और चिड़ियों की आवाज़ों को सुनना मन में असीम शांति देता है। अगर आप भी रोजमर्रा की जिंदगी से ब्रेक लेकर स्वर्ग जैसा अनुभव करना चाहते हैं तो चक्राता का टाइगर फॉल आपके लिए एकदम सही जगह है। यहाँ की ठंडी फिजाएं और गिरता हुआ पानी आपको मंत्रमुग्ध कर देगा। तो दोस्तों, जल्दी यहाँ का प्लान बनाएं। नमस्कार।